तो हाय फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास अभी TVS एंटॉर्क BS4 वर्जन आया हुआ है। तो इसमें प्रॉब्लम ये है कि कुछ आवाज़ अजीब सा आ रहा है। तो आप लोग को मैं सुनाने चलता हूँ। एक देख पा रहे हैं, कुछ हम खोल चुके हैं अभी इसको। तो चलिए पहले स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने के बाद आप लोग को आवाज़ इसका सुना रहे हैं। स्टार्ट करो। एक्सीलेटर तो जैसा कि आपने सुना ये आवाज़, तो मेरे ख्याल से जो इसका है वो वन वे ख़राब हो गया या वन वे का नट खुल गया है। अब जो भी है पहले खोलते हैं, उसके बाद दिखाते हैं। इससे पहले इसका इंजन उतारना होगा। तो अभी डिक्की तो खोल चुके हैं, और चलिए पहले इसका इंजन उतारते हैं, उसके बाद दिखा रहे हैं आप लोगों की प्रॉब्लम क्या था और कैसे क्रिएट कर रही है इसे। तो अभी हम फाइनली इसका इंजन उतार चुके हैं। तो मैं इंजन दिखाना चाह रहा हूँ आपको। ये देख पा रहे हैं जैसे कि ये इंजन रहा इसका, और पूरा असेंबल इंजन उतार चुके हैं ये। तो अभी मैग्नेट वगैरह उतार चुके हैं। तो जैसा कि देख पा रहे हैं, इसका भी नट ये ढीला है। ठीक है, तो ये इस तरह का आवाज़ कर रहा था। अभी भी गर्म है ये। ये वर्क में अभी है। इधर फ्री है और इधर लॉक। तो चलिए पहले इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि क्या कंडीशन है। तो ये देख पा रहे हैं, एक ठो ये ख़राब हो चुका है और एक ठो ये भी टूट चुका है आधा, और बाकी निकल चुका है इसका गोली भी। तो इसको हम चेंज करेंगे, ये चीज़ चेंज करेंगे, उसके बाद देखेंगे इसका प्रॉब्लम और प्रॉब्लम सॉल्व। तो मैं जो हूँ ये इंजन अभी फिट कर लिया हूँ। तो ये है वही है एंटॉर्क। अभी ये अभी शाम हो गया है पूरा। तो अभी इंजन वगैरह पूरा फिट कर दिए हैं, सब कुछ लॉक हो गया है, इंजन ऑयल भी डाल चुके हैं। तो चलिए पहले स्टार्ट करते हैं, उसके बाद देखते हैं कि आवाज़ इसका कैसा निकाल रहा है सब। इसका भी बैटरी खोले हैं क्योंकि चार्ज में दिए हुए। तो चलिए पहले स्टार्ट करते हैं इसको। तो अभी ये स्टार्ट हो चुका है और आवाज़ अभी बिल्कुल सुन रहे होंगे आप, ये देख सकते हैं। तो ये आवाज़ अभी सुन पा रहे हैं, जैसे कि ये भी रियल साउंड है। ये
सब काम हो के तो इसका जो था वन वे ख़राब हो चुका था, तो हमने चेंज कर दिया वन वे का। और वन वे का जो रेट था 1094-95 के आसपास का रेट है, जो आप देख सकते हैं वन वे का रेट ये 1092 है। तो ये वन वे का रेट था इसका, और ये फुल फिनिश हो चुका है। तो अगर इस तरह का प्रॉब्लम आता है तो इस तरह का आप सॉल्व कर सकते हैं। ये बिल्कुल न्यू कंडीशन के जैसा अभी आ चुका है इसका आवाज़। और ये किलोमीटर जो टोटल ऑडो चला हुआ है, यहाँ पे देख पा रहे हैं 32,461 किलोमीटर अभी ये चला हुआ है, 32,461। तो मैं कुछ पहले वाला चलिए साउंड सुना दे रहा हूँ आपको, फिट कर लेते हैं पूरा। अभी पहले वाला साउंड आप सुन सकते हैं कि क्या कंडीशन का था। तो अभी ये पहले वाला साउंड है, और अभी वाला साउंड को अभी सुन ही सकते हैं। ये पहले वाला साउंड था, किस तरह का आवाज़ कर रहा है ये सुन ही सकते हैं।